राम राम बस सारे भैया ने। ये देखिए इको गाड़ी की डिग्गी की खींच है, ये यहाँ से कटी हुई है। और डिग्गी बंद होने पे ये खड़ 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 की आवाज़ करती है। डिग्गी डिग्गी में काफ़ी नॉइस आती है। तो इसको आपको दिखाते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे करें। तो दोस्तों, इस खींच को खोल के जो कटा हुआ हिस्सा है वो दूसरी तरफ कर देना है। ये देखिए, ये ऐसे पलट दो। ऐसे पलट के एक बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देना, क्योंकि आवाज़ आती है तो बार बार गाड़ी मालिक परेशान होता है, उसको पता नहीं होता है भाई क्या दिक्कत है। देखिए हमने अच्छे से टाइट कर दिया और ये डिग्गी बंद कर दी। अब बिल्कुल भी कोई आवाज़ नहीं है। धन्यवाद।